जो एडवर्टाइजमेंट आई थी हमारी तहसील में वो तहसील वाइज थी, मतलब हमारे डिस्ट्रिक्ट में 3 तहसील्स हैं, तो जिस तहसील का डोमिसाइल था हम सिर्फ उसी तहसील में अप्लाई कर सकते थे। इसके अलावा जो लास्ट डेट थी उसके 15 डेज़ बाद हमारा टेस्ट था, टाइपिंग टेस्ट। तो जो फर्स्ट डे टेस्ट था वो सिर्फ इंग्लिश टाइपिंग था। जो टाइपिंग में इंग्लिश टाइपिंग में पास हो रहे थे उसके बाद उन्होंने कॉल करनी थी उसके उर्दू टाइपिंग के लिए। तो इंग्लिश टाइपिंग में तकरीबन हमारी तहसील में 1800 लोग थे, 1800 लोगों ने अप्लाई किया था कैंडिडेट्स ने, और उनमें से जस्ट 14 लोग पास हुए थे और सीट्स थी अबाउट 20 सीट्स थी, तो 14 पर्सनस पास हुए थे इंग्लिश टाइपिंग में। तो उन्हीं को फिर उर्दू टाइपिंग के लिए बुलाया गया था। इंग्लिश तो टाइपिंग हुई थी वो टाइपिंग मास्टर पर हुई थी और 5 मिनट सबको मिले थे। एसी साहब भी वहीं पर थे, बड़ा कंफर्टेबल माहौल था। उन्होंने कोई पैराग्राफ हमें लगा के दिए थे कि आपने इस पैराग्राफ पे अपनी ये टाइपिंग करनी, ठीक है। तो फीमेल्स बहुत कम होती हैं सिलेक्ट, और जब एक्यूरेसी बिल्कुल भी नहीं देखते ना ग्रोथ स्पीड, जस्ट एंड जस्ट जो चेक की जाती है वो नेट स्पीड को भी चेक किया जाता है। उसके बाद तकरीबन 2 या 3 डेज़ बाद ही हमें कॉल आ गई थी कि आप लोगों का उर्दू टेस्ट है, इसके साथ साथ आप लोगों का स्लाइड MS पावर पॉइंट और MS एक्सेल का टेस्ट है। MS एक्सेल पे जस्ट एक सम और परसेंटेज का फार्मूला था और हमें सिर्फ एक स्लाइड बनाने के लिए दी गई थी। उस स्लाइड में हमें अंडरलाइन करना था हेडिंग को और बोल्ड करना था, और इसके अलावा हमने अंडरलाइन बोल्ड करना था और एक थीम होता है जो डिज़ाइन होता है वो लगाना था एक बस, और वो हमने सेव किया, तो उन्होंने प्रिंट किए और वो हमारे साइन करवाए, उसके साथ हमें इम्प्रेशन लगाया एंड दैट इट। अभी तक इंटरव्यू तो नहीं हुआ हमारा, लेकिन होप्स हो कि बहुत जल्द हमारा इंटरव्यू हो जाए। तो IT वर्ल्ड बहुत मालूमाती चैनल है और मुझे काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली है इस चैनल से रिलेटेड टू पटवारी, सो आई रेकमेंड इट टू एवरी कैंडिडेट। जी अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम अरसान सदीक है और मैं साहिवाल से बिलोंग करता हूँ, साहिवाल डिवीज़न तहसील साहिवाल। आज टाइपिंग टेस्ट था जी इंग्लिश का। इस वीक जो होता है ना जी, हमारे एक वीक इंग्लिश के टाइपिंग टेस्ट चल रहे हैं, तो उसके बाद यानी दूसरे टेस्ट की तरफ आएंगे वो जी। अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के हाईएस्ट जो स्पीड है मेरी यही है उस बैच में 66 वर्ड पर मिनट। और जो पैराग्राफ था वो पैराग्राफ टाइपिंग मास्टर के अंदर से था, वो टाइपिंग मास्टर प्रो नहीं था, टाइपिंग मास्टर 10 था, जो मोस्टली कैंडिडेट्स घर में प्रैक्टिस के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो पैराग्राफ तो थोड़ा मुश्किल था, उस पर ज़रा मेरी प्रैक्टिस भी नहीं थी इतनी, तो 66 तो फिर भी आई है जी स्पीड। और वो पैराग्राफ था टेल ऑफ पीटर रैबट, वो मॉप्सी फ्लॉप्सी कॉटन टेल वाले जो पैराग्राफ है ना वो, और फिर कोमा अपोस्ट्रोफ सेमीकोलन वगैरह का यूज़ ज़्यादा किया था। एंट्रेंस में ये जी हमारी तो काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट था, बहुत ही अच्छी लैब थी। कीबोर्ड हम अपना ले जा सकते थे, कीबोर्ड वहाँ पे हम जैसे बैठे हैं, मैंने वो पहले जो लगा हुआ था डेल स्मार्टी का उनका कीबोर्ड था, वो मैंने उतारा और अपना कीबोर्ड लगाया और अपना नेम और रोल नंबर लिख के बैठ गए। आधा घंटा हम ऐसे बैठे रहे, सिस्टम वगैरह को देखते रहे। आधे घंटे के बाद उन्होंने कहा जी कि टाइपिंग टेस्ट पे जाएँ और टाइपिंग टेस्ट अपना ओपन करें जो आपने टेस्ट में यानी कि टाइप करना है। तो फिर उन्होंने बताया जी 22 नंबर वाला जो पैराग्राफ है टेल ऑफ पीटर रैबट उसको टाइप करें। 5 मिनट का टाइम था जी। मेरे बैच में 45 प्लस स्टूडेंट थे। 5 मिनट तो ऐसे ही हैं जैसे 5 सेकंड होते हैं। तो उनमें मेरे बैच में 8 के करीब थे लड़के जिनकी 40 प्लस आई है, 42, 44, 48 इतनी स्पीड थी, तो मेरी चीज़ 66 आई है। उसके बाद अभी ये चलने हैं, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं 2000 प्लस से। तो ये है कि जो मेरी जो स्पीड बनी है ये टॉप IT वर्ल्ड वाला चैनल है, ये देखिए काफ़ी हेल्पफुल टिप्स हैं इनकी। तो मैं तो ये रिकमेंड करूँगा कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो जहाँ ये मौजूद जितनी भी वीडियोज़ हैं चैनल पे, जवाद ताहिर साहब के चैनल पे, इसको देखें और आइडियाज़ लें और इम्प्लीमेंट करें। इंशाल्लाह आपका भी टेस्ट क्लियर होगा। उसके बाद अभी हमारा प्रोफिशिएंसी यानी पेज उर्दू वगैरह का कोई भी नहीं हुआ टेस्ट, वो हमें 11 तारीख के बाद बुलाएंगे, तब लेंगे। अभी एक वीक ये लेने हैं उन्होंने इंग्लिश टाइपिंग के टेस्ट, क्योंकि हमारी तहसील में 2000 प्लस कैंडिडेट्स हैं।